الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل احترام اللہ کی فضل اور اس کی توفیق سے 25ویں پارے میں آج ایک نئی سورت کا آغاز ہو رہا ہے اور اس کا نام ہے زخرف اور یہ سورہ مبارکہ بھی گزشتہ گزرنے والی سورتوں کی طرح مکی ہے 89 اس کی آیات ہیں اور یہ 7 رکوعات پر مشتمل ہے اس کا نام زخرف ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی آیت نمبر 35 میں یہ زخرف کا لفظ موجود ہے اور زخرف کا جو معنی ہے وہ ڈیکوریشن کا ہے اور بناؤ سنگھار کا ہے تو وہاں جو موضوع چل رہا ہے اس موضوع میں زخرف کا تذکرہ ہے زیب و زینت کا نقش و نگار کا تو اس وجہ سے اس کو اغلب ذکر کی وجہ سے اس کا نام ہی زخرف دے دیا گیا آپ اس کا پہلا حرف لفظ دیکھ رہے ہیں حامیم جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ گزشتہ گزرنے والی صورتیں اور اس کے بعد آنے والی صورتیں ایک پورا سیٹ ہے جن کو حوامیم کہا جاتا ہے جو صورتیں حامیم سے شروع ہوتی ہیں حامیم حروف مقطعات ہیں اور ان کو قرآن مجید کی تقریباً 29 سورہ کے شروع میں لایا گیا ہے اور وہ موسٹلی صورتیں جو ہیں وہ مکی ہیں اور یہ قرآن کے نام ہیں یا صورتوں کے نام ہیں یا یہ اللہ کے اسماء ہیں صفاتی یہ ساری آراء مفسرین نے اپنی تفسیروں میں ذکر کی ہیں لیکن یہ قرآن مجید کی آیات کا وہ ایک جز ہیں جن کو مقطعات کہا جاتا ہے بالکل اسی طرح جیسے کچھ آیات ہیں جن کو محکمات کہا جاتا ہے جن سے ہمارے اصول ضوابط اور قوانین جو ہیں وہ زندگی کے وہ ہمارے سامنے ہیں کچھ پھر متشابہات ہوتی ہیں جیسے اللہ تعالیٰ عرش پر قرار پذیر ہو گیا اس کا معنی اللہ جانتا ہے کہ حقیقتاً کیا ہے اور اللہ کے ہاتھ کا قرآن میں تذکرہ ہے تو یہ متشابہات ہیں اللہ ہاتھ سے پاک ہے لیکن وہاں اس کی قدرت مراد ہے تو قرآن مجید کی ایک ابتدائی تقسیم کی گئی ہے سمجھنے کے اعتبار سے کچھ آیات جو ہیں وہ حروف مقطعات ہوتے ہیں کچھ محکمات چیزیں ہوتی ہیں کچھ متشابہات ہوتے ہیں تو یہ جو سیٹ ہے یہ مقطعات کا ہے ان کا حقیقی معنی اللہ رسول جانتا ہے گویا کہ یہ پاس ورڈ ہیں جیسے ہمارے کسی بہت بڑے خزانے کو ہم کوڈ لگا دیتے ہیں جیسے بینک میں ہماری رقم موجود ہے اے ٹی ایم ہمارے پاس ہے کوڈ ہوتا ہے کوڈ لگایا جاتا ہے خزانے کھلتے ہیں تو اللہ نے جب یہ کلام اپنے حبیب کے اوپر بھیجا تو اس کو باقاعدہ کوڈنگ کر کے بھیجا یا اللہ جانتا ہے یا اس کے رسول مکرم جانتے ہیں اور آخری بات یہ کہ یہ اہل مکہ جو بڑے فصیح و بلیغ تھے ان کو چیلنج ہے کہ تم قرآن کو اللہ کی کتاب نہیں مانتے ہو کہتے ہو یہ انسانوں کی بنائی ہوئی ہے اور مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا لی ہے تو اللہ فرما رہا ہے ٹھیک ہے اگر میرے حبیب نے بنائی ہے تو وہ بھی تو الفابیٹ سے بنائی ہے الف با تا سا تو تمہارے سامنے بھی چیلنج ہے یہ الفابیٹ ہیں اس طرح کی تم بھی بنا کے دکھا دو جو اسی طرح کی تاثیر رکھتی ہو جیسے یہ تاثیر رکھتی ہے تو یہ ان الفاظ سے اہل مکہ کو چیلنج کیا گیا ہے کہ قرآن کتاب اللہ ہے یہ تم سے نہیں بنائی جا سکتی بالکل اسی چیلنج کے بعد آج کی آیات اس سے ملتی جلتی ہیں مکی صورتوں کا موضوع میں عرض کرتا رہتا ہوں بارہا آپ کی خدمت میں کہ عقائد کی اصلاح یہ مکی صورتوں کا مرکزی موضوع ہے عقیدہ توحید بگڑا ہوا تھا اہل مکہ کا عقیدہ رسالت بگڑا ہوا تھا عقیدہ بالملائکہ بگڑا ہوا تھا ایمان بالآخرت کے بارے میں ان کی فکر جو ہے وہ بڑی الجی ہوئی تھی اس کو سلجھانے کے لیے یہ مکی صورتوں کے اندر بڑے پیارے انداز میں عقلی دلائل دے کر سمجھایا گیا ہے کہ دیکھو یہ کتاب اللہ کی کتاب ہے اور یہ تمہارے عقائد جو ہیں یہ غلط ہیں تو بڑا آسان سا اس کا ابتدائیہ ہے وہ ایک مقدمہ کی حیثیت رکھتا ہے کافی چیزیں اس میں آ گئی ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم ان کا ترجمہ بھی حامیم ہے یہ حا اور میم دونوں قرآن کے حروف ہیں والکتاب المبین واو جہاں قسمیہ ہے قرآن اور اہل عرب چار حروف کے ساتھ قسم اٹھاتے تھے واو کے ساتھ تا کے ساتھ با کے ساتھ لام کے ساتھ آج بھی عربوں کا یہی اصول ہے للہ واللہ تلہ باللہ یہ واو ان الفاظ کے ساتھ قسم کھائی جاتی ہے اور ان کو حروف قسمیہ کہا جاتا ہے والکتاب المبین اللہ فرما رہے قسم ہے المبین ایسی کتاب کی جو بڑی واضح کتاب ہے یہ روشن کر دینے والی کتاب ہے اس کتاب کی قسم ہے
इन्ना जअलनाहु कुरआनन अरबिया लअल्लकुम ताकिलून व इन्नहु फी उम्मिल किताब लदैना लअलियुन हकीम। ये दो बातों की वजह से कसम खाई गई है, जो अगली दो बातें, सादा सा मफहूम क्या है, अहले मक्का कुरान को मुनज़्ज़ल मिनल्ला, अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा किताब समझने में आर महसूस करते थे। वो कहते हैं ये ठीक बात नहीं है कि अल्लाह ने नाजिल, अल्लाह ताला कसम उठा रहा है इस किताब मुबीन के हर्फ हर्फ की कसम है, इसकी हकीकत भरी इल्म के मोतियों की कसम है, तुम्हें ये मरने के बाद की बातें भी बता रही है, सबका सैकड़ों हजारों साल पहले की भी बता रही है, तुम्हारा लाइफस्टाइल भी उसकी इसलाह कर रही है, अब भी तुम इस किताब को नहीं समझते हो। तो किताब के साथ जो मुबीन की सिफत है, ये बड़ी कमाल सिफत है, ये किताब कसम है इसकी अल मुबीन, जो हर चीज को वाज़े कर देने वाली है। इन्ना जअलनाहु, इन्ना बेशक हमने, जअलनाहु इसको बनाया है, इसको उतारा है, कुरआनन, ये जो कुरान है इसको कैसा उतारा है, अरबिया, अरबी जुबान में उतारा है। ये अच्छा, ये लफ्ज भी हम अमूमन गलत पढ़ते हैं, आपको अरबी आती है, आपने क्या किया हुआ, मैंने एम ए अरबी किया हुआ है, अरबी लफ्ज गलत है, असल लफ्ज क्या है, अरबी, एन के ऊपर भी जबर है और रा के ऊपर भी जबर है, अरबी, अरबियन, और ये जो हमने कुरान है इसको उतारा है अरबी जुबान में, लअल्लकुम इसकी वजह यह है ताकि तुम, ताकिलून अकल को हाथ मारो, इसके मानी और मतालिब को समझो। ये एक बहुत बड़ा जुमला है अगर इसको समझा जाए तो। अल्लाह ताला ने मक्के के लोगों की अपनी जुबान के अंदर कुरान उतारा और वो मान नहीं रहे हैं, तो उनको अल्लाह फरमा रहा है तुमसे ज्यादा एहसान फरामोश कौन है, तुम्हें तो किसी उस्ताद के पास जाके बाकायदा वो जुबान सीखनी ही नहीं पड़ती जिसमें कुरान उतरा है। जैसे मेरे और आपका मसला है, जिंदगियां गुजर जाती हैं अरबी सीखने में, कुरान समझने में, और अरबी मुश्किल लगती है। अल्लाह फरमा रहे अहले मक्का तुम्हें तो ये सबसे पहले लम्हे ही इसको मान लेना चाहिए था कि ये अल्लाह की किताब है, ये तो तुम्हारी अपनी जुबान में उतरी है, तुम अकल को फिर भी हाथ नहीं मारते। तो अरबी का कुरान की सिफत बयान करके अहले मक्का को झंझोड़ना है कि ख्याल करो, होश करो, तुम्हारे लिए तो इतना आसान है कि तुम्हारे ये घर की किताब है कोई, और इसको पढ़ो। وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ, ये इसकी एक और दूसरी सिफत है कि तुम के पहला ये हो गया कि अरबी में है और तुम अरबी दान होने के बावजूद भी नहीं समझते हो, हालांकि तुम्हारी अपनी जुबान है, मदर लैंग्वेज है तुम्हारी। और दूसरी बात यह है कि तुम कहते हो कि ये बना ली गई है, मुसलमानों के नबी ने इसको खुद लिख लिया है, माज़ल्लाह। तो अल्लाह फरमा रहे हैं ये तो हमारे पास लोहे महफूज से उतरी है, और हमारे पास ये लोहे महफूज पे भी महफूज है, और इसका मकाम व मर्तबा ही बड़ा बुलंद है। वाओ कमाना, और इन्नहु बेशक ये जो कुरान हकीम है, ये हु जो है ये प्रोनाउन है, और ये किताब कुरान अरबी की तरफ लौट रही है। वह इन्नहु और बेशक ये कुरान, फी उम्मिल किताब, फी कमाना में उम्मिल किताब, लोहे महफूज में है, ये किताब हमारी लोहे महफूज में है, सब्त है, लदैना हमारे हाँ है, लदा लदुन दोनों जो हैं वो एडवर्ब के तौर पर इस्तेमाल होते हैं पास होने के माना में, लदैया मेरे पास, लदैना हमारे पास, लदैना हमारे हाँ है, लअलियुन हकीम इसका जो मर्तबा है वो बहुत शान वाला और हकीम, हिकमत से लबरेज। यानी दो बातें कर दी गई, अहले मक्का तुम्हारा पहला इतराज कि कुरान को हम कैसे समझे पढ़े, तुम्हारी अपनी जुबान में, दूसरी बात यह कि किसी ने बनाया है नहीं, ये हमारे हाँ लोहे महफूज पे सब तय, वहां से अपने हमने जिब्रील अमीन के जरिए अपने हबीब करीम पर उतारा है, और हमारे यहाँ इसकी बड़ी ऊंची शान है, और ये हिकमत से लबरेज। यानी सारे तुम्हारे हाँ, तुम्हारी तरफ से कोई एक्सक्यूज ना दुनिया में काबिल कबूल है ना आखरत में कि तुम कुरान नहीं समझते हो। आफा नदरे बन को मुजिक्रा सफहा अन कुन तुम कौम मुसरिफिन, ये बड़ा प्यारा जुमला इस असलूब में लाया गया कि एक बंदा उसको 10 दफ़ा बात समझाई जाए और वो ना समझे, तो क्या एक वालिद अपने बच्चे को 10-15 दफ़ा समझाने के बाद छोड़ देता है कि ये मेरी बात नहीं सुनता। बाप नसीहत करते हुए कभी थकता नहीं है और नसीहत कभी छोड़ता नहीं है, बिल्कुल यही असलूब यहाँ का आ गया कि ऐ हबीब इनको बतलाएं कि आप बात नहीं मानते हो मेरे हबीब की कुरान की, तो क्या हम तुम्हें अच्छी बात कहना ही छोड़ दें, ऐसा नहीं हो सकता, हम आपको अच्छी बात कहते रहेंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे शफीक बाप और माँ अपने बच्चे को अच्छी बातें समझाते हैं और फेड अप नहीं होते। आफा नदरेबो, आका माना क्या, आफा का माना पास, नदरेबो हम रोक लेंगे, अन कुम तुम से, अज़िक्रा जिक्र को,
क्या हम इस जिक्र का माना नसीहत, कुरान मजीद ने अपनी जात को जो रिप्रेजेंट किया है पूरे कुरान में, उनमें सबसे मेजर लफ्ज है जिक्र। कुरान ने खुद को बार बार जिक्र कहा है, जिक्र का माना है नसीहत। तो अल्लाह फरमा रहे क्या हम रोक लें तुमसे अज़िक्रा, इस जिक्र को, नसीहत को, सफहा नाराज होकर इस वजह से, अन कुन तुम कौम मुसरिफीन, कि तुम लोग एक ऐसी कौम हो, मुसरिफीन, जो हद से बड़े हुए हो, हद से बढ़ने वाले हो, इसराफ करने वाले हो, यानी अपनी सोच को लगामे देने वाले नहीं हो, जो मुंह में आया कह दिया, जिसका चाहा इनकार कर दिया। क्या तुम्हारे हद से बड़े होने की वजह से हम तुम्हें नसीहत करना छोड़ दें? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। बल्कि अल्लाह फरमा रहे मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, मेरा रसूल भी तुम्हारा खैर ख्वाह है, और ये किताब जो हमने तुम्हारे ऊपर नाजिल की है ये भी तुम्हारी खैर ख्वाह है। गोया कि अल्लाह की, उसके रसूल की, कुरान की जो मोहब्बत है इंसानों के साथ, उसका बड़ा प्यारा इजहार है इस आयत के अंदर। ऐ हजरत इंसान, क्या हम तुम्हें नसीहत करना छोड़ दें इस वजह से कि तुम अच्छे लोग नहीं हो? नहीं, हमारा काम है तुम्हें नसीहत करना, आज नहीं तो शायद कल तुम्हें समझ आ जाए। वकम, अब वो मुनकरीन जो हैं उनका बुरा अंजाम होता है हमेशा, और इन आयात में जो गुजरे हुए मुनकरीन थे, पिछले अंबिया की उम्मतें, उनके बुरे आवाल और बुरे अंजाम को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा गया है कि ऐ हबीब, इनको भी इससे मुत्तले फरमा दें कि बुरे लोगों का और मुनकरीन हक का जो अंजाम है वो कभी अच्छा नहीं होता, बिल्कुल इसी तरह जैसे गुज़श्ता कौमों का नहीं हुआ। वकम अरसलना मिन नबीयिन फिल अव्वलीन, वाओ का माना और, कम अरसलना, कितने ही हमने रसूल भेजे, मिन नबी नबी भेजे, कितने ही हमने नबी भेजे, अरसला युरसलो इरसाल अपने लुग़वी माना में, ऐ हबीब कितने ही हमने नबी भेजे, फिल अव्वलीन पहले लोगों में, पहले लोगों में ऐ हबीब हमने कितने ही नबी भेजे, यानी कसरत के साथ नबी भेजे, वमा याती हिम मिन नबी, वाओ का माना और, मा नहीं, याती आता था, हिम उनके पास, और उनके पास नहीं आता, मिन नबी कोई भी नबी, इल्ला मगर, कानू वो लोग थे जो कुफार थे, बेही उस नबी का क्या नहीं करते थे, यस्ताज़ियून मजाक, कोई भी नबी हमने महबूब आपसे पहले नहीं भेजा, मगर मुनकरीने हक उनका हमेशा मजाक उड़ाते थे। अच्छा, ये बात अगर हम अपने हाँ देखना चाहें ना, किसी अच्छे बंदे की अच्छी नसीहत का लोग मजाक उड़ाते हैं, वैसे ही कहते हैं जा यार तू पागल आदमी है, तो झूठे बंदे को सलामियां हैं, अच्छा बंदा को अच्छा रिस्पॉन्स नहीं लेता, लोग उसको अच्छा नहीं समझते। बिल्कुल यही तरीका है कि अंबियाए कराम तशरीफ लाए अल्लाह का पैगाम लेकर, उन्होंने उनको अल्लाह से मिलाना था, लेकिन नबियों का कुरान कह रहा है कि मुनकरीन ने क्या किया, मजाक उड़ाया, कैसे लोग हो तुम? आपने कभी पढ़े हजरत शुएब का तज़करा, हजरत साले का तज़करा, हजरत हूद का तज़करा, कौम कहती है अकल को हाथ मारो नबी हो, इसी तरह के अल्फाज हैं, को अकल को हाथ मारो, किन कामों में पड़ गए हो, यानी नबी की असलाह उनकी अकल में आने वाली नहीं है। और वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शामिल करके क्या कहते थे, आप तो मजनू हैं, आप तो शायर मिजाज लोग हैं, तो आप तो माज़अल्लाह झूठे हैं। ये अहले हक को हमेशा इस तरह की बातों का मुआशरे की तरफ से सामना करना पड़ता है। फअहलकना, फा का माना पास, अहलकना हमने हलाक कर दिया, नबियों को जुटलाया गया, और ए हबीब आपको भी अगर जुटलाया जा रहा है तो दिल छोटा ना करें। फअहलकना, फिर हमने हलाक कर दिया उनको, किन को, अशद्दा मिनहुम, अशद्दा जो बहुत ज्यादा थे, शदीद मिनहुम उनसे, बदशाह ताकत के हवाले से, ताकत के हवाले से वो इनसे, मक्के के लोगों से बहुत ज्यादा शदीद थे। हल्का सा इशारा है कौम आद और कौम समूद की तरफ, कौम आद और कौम समूद बड़े डील डोल वाले थे, बड़े खूबसूरत थे, और अल्लाह ताला ने उनको बड़े फन दिए थे, पहाड़ खोद के अपना घर बनाते थे, अपने जमाने के माहिर इंजीनियर थे, तो उनके कद वावा सारे थे, अल्लाह ने आंधी तूफान ऐसा चलाया कि यूं हवा में बिखेरा और जैसे को दो ईंटें और पत्थर आपस में लग के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, ऐसे ही उनके जिस्म बिखर गए। तो अल्लाह फरमा रहे अहले मक्का तुम तो कद कात में भी छोटे हो, तुम्हारा तो वो लबो लहजा भी नहीं है जो उनका था, हमने तो उनको भी हलाक कर दिया। फअहलकना, पस हमने उनको हलाक कर दिया, अशद मिनहुम बदशाह जो इनसे ज्यादा ताकतवर थे, व मदा मसलुल अव्वलीन और गुजर चुका है मसलुल अव्वलीन पिछले लोगों का हाल पीछे गुजर चुका है, बार बार बयान हो चुका है। वला इन सालता हूं मन खलक समावात वल अर्द लयकूलन खलकहुन्नल अजीजुल अलीम,
अब यहाँ जो अगली बातें चल रही हैं वो चल रही हैं उनके ऐसे मिजाज की कि जिस मिजाज की अल्लाह फरमा रहा है समझ भी नहीं आती। जब कहते हैं इनसे हकीकत पूछी जाए तो हकीकत को तस्लीम कर लेते हैं, लेकिन उस हकीकत को अपनी ज़िंदगी का पूरा हिस्सा नहीं बनाते। वला इन सालता हूँ, और अगर आप इनसे सवाल करें मन खलक समावात, किसने पैदा किया है आसमानों को, वल अर्दा और ज़मीन को, लयकूलुन्ना, तो ये ज़रूर कहेंगे खलक हुन्ना, इनको ज़रूर पैदा किया है अल अज़ीज़, ज़बरदस्त और अल अलीम, सब कुछ जानने वाले ने। तो फिर इनकार किस बात का है? जब इनसे पूछा जाए कि ज़मीन व आसमान का खालिक कौन है तो इनकी ज़ुबान पे हक आ जाता है, लाजवाब हो के कहते हैं कि इसको पैदा किया है अल्लाह ने, लेकिन अल्लाह को मानते नहीं। ये इनकी फ़िक्र की कमज़ोरी है। अल्लज़ी जअल लकुम अल-अर्ध महदा व जअल लकुम फ़ीहा सुबुलन लअल्लकुम तहतदून। अल्लाह है कौन? अल्लाह अल्लज़ी, अल्लाह वो है जिसने जअल बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल-अर्ध ज़मीन को महदा बिछोना और गहवारा बनाया। एक हदीस मुबारक कही जाती है कि ये हदीस मुबारक है, उसका मिलता जुलता मफहूम है, उतलुबुल इल्मा मिनल महदे इलल लहदे, इल्म हासिल करो महद से लहद तक। तो महद कहते हैं माँ की गोद को, पंगूड़े को, बिछोने को, जो बच्चा पहला बिछोना लेता है दुनिया में। तो अल्लाह वो है जिसने ज़मीन को बनाया महदा, गहवारा बिछोना तुम्हारे ठहराने का जरिया बना दिया, ज़मीन तो तुम्हें अपनी गोद में लिए हुए है इंसानों, वजह आला और उसने बना दिए हैं लकुम तुम्हारे लिए फ़ीहा उस ज़मीन में सोबोला, हाँ सबील की जमा है जी सोबुल रास्ते, अल्लाह ताला ने ज़मीन में तुम्हारे लिए रास्ते बना दिए, लअल्लकुम तहतदून, और उसकी वजह यह है लअल्लकुम ताकि तुम तहतदून हिदायत पा जाओ, मंजिल मकसूद तक पहुँच जाओ। ये लोगों को रास्तों पे चलने वाली मंजिल मकसूद बतला कर एक और मंजिल मकसूद की तरफ इशारा किया गया है, जो मंजिल है अल्लाह और उसके रसूल को पा लेने की। जैसे तुम दुनिया में तुम्हारे रास्ते हैं, ऐसे दीन के ऊपर चल के भी तुमने अल्लाह की रजा को जाके पाना है। अल्लाह तबारक व तआला तो वो है, वल्लज़ी नज़ला मिनस्समाई माआ, और अल्लाह वो है जिसने नज़ला उतारा मिनस्समाई आसमान से माआ पानी। बारिशों का नजूल अल्लाह की कुदरत के साथ होता है, बेकदर वो अंदाजे के मुताबिक अल्लाह उतारता है। और अहले मक्का देखे ना जी, उनका इनहिसार जो था वो खाने पीने पे, ज़रात पे भी था, खजूरें थीं, अंगूर थे, बागात थे जिनका तज़किरा है कुरब व जवार में, इधर उधर जहाँ ट्रेवलिंग करके ये तजारत के लिए जाते थे। तो उनको कहा गया है कि जिस अल्लाह ने तुम्हारे लिए आसमान से बारिश नाजिल की है वही तुम्हारा अल्लाह है। फ़ान शर ना बही बल्दतम मैता, फ़ान शरना, फिर हमने उठा दिया, जिंदा कर दिया बेही उस बारिश के नजूल से बलदा शहर को, मैता मुर्दा शहर को हमने जिंदा कर दिया। मुर्दा शहर जिंदा कैसे होते हैं? ज़मीनें बंजर होती हैं, आसमान से बारिशों का नजूल होता है तो ज़मीन जरखेज़ हो जाती है। ये बड़ी प्यारी मिसाल है अगर आप सोचें तो, ये ज़मीन की जो मुर्दगी है और इसके अंदर जो ज़िंदगी का पैदा करना है, ये जुमला कहकर उनको बतलाया गया है। जैसे बारिश आसमान से उतरती है और मुर्दा ज़मीन जिंदा हो जाती है, ऐसे अल्लाह ने तुम्हारे दिलों की उजड़ी हुई खेती को आबाद करने के लिए तुम्हारे ऊपर कुरान की शक्ल में अपने हबीब के हाथों एक बारिश नाजिल की है, जो कुरान के अनवार तजलियात और उलूमो मारिफ की बारिश है। इस बारिश का भी ख्याल करो, जैसे बाकी बारिशें तुम्हारी ज़मीन जिंदा करती हैं, ये अल्लाह के अनवार तजल्लियात और उलूम व मारिफ की बारिशें तुम्हारे मुर्दा दिलों को ज़िंदा करने वाली हैं। आओ अपने मुर्दा दिलों को ज़िंदा करो। गज़ाले का तुखरजून, देखिए इतनी प्यारी बात करके छोटा सा जुमला दे दिया गया जो आब ज़र से लिखने के काबिल है। गज़ाले का तुखरजून, इसी तरह ही जैसे तुम्हारी मुर्दा ज़मीन के ऊपर बारिश हो और ज़रखेज़ होकर तुम्हारे लिए कोंपलें, फल, खजूरें, अंगूर, अनार ये उगाती है और ये तरोताज़ा होकर अपनी ज़िंदगी पाते हैं, बिल्कुल इसी तरह तुम्हारे मरने के बाद भी तुम्हें यही अल्लाह ज़िंदा कर दे। इस्तिदलाल और कुरान का दलील पकड़ना देखे, रास्ते बताए, बारिशों का नज़ूल बताया, मुर्दगी और हयात बताई, साथ ही अपने मतलब की बात भी कर दी। कज़ाले का तुखरजून, इसी तरह ही तुम्हें कब्रों से निकाला जाएगा, तुम कब्रों से दोबारा निकाले जाओगे। जैसे बारिश ज़मीन के ऊपर बरसे,
जमीन तरोताजा हो और तुम्हारे लिए कोई फल फूल और पौधे उगा दे, बिल्कुल तुम्हें भी ऐसे उगाया जाएगा। जो मुर्दा जमीन से तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा, बिल्कुल ऐसे ही जैसे फल फूल और पौधों को अल्लाह जिंदा करता है। अगर फिर भी किसी को समझ नहीं आई, मुमकिन है किसी के बागात ही ना हो, उसने कभी बारिश ही ना देखी हो, उसको बारिश की भी दुआ की जरूरत ना पड़ी हो, तो अल्लाह ताला ने बंदों को वो मिसाल दी जो उनकी अपनी जात के अंदर मौजूद है। वो क्या है? वल्लज़ी, अल्लाह वो है जिसने खला का पैदा फरमाया, अल अज़वाजा, जोड़े पैदा किए, मर्द का जोड़ा औरत, औरत का जोड़ा मर्द है। इसी तरह परिंदों के अंदर जोड़े हैं, नबातात हैवानात हर चीज़ के अंदर जोड़ा है, इलेक्ट्रिसिटी में जोड़ा है, मेल फीमेल का तसव्वुर आज आ गया, और अल्लाह के का पूरा कायनात का निज़ाम है। बारिश हवाएं चलती हैं, नर जो दरख्त होता है उससे वो स्पर्म लेती हैं और जो मादा दरख्त है उसके ऊपर वो फेंक देती हैं। पिछली सूरतों में हमने ही पढ़ा था, इसको अमले तलकीह कहते हैं। और अल्लाह वो है जिसने जोड़े पैदा किए, मखलूक पैदा की, कुल्लोहा सारी की सारी, हर किस्म की मखलूक पैदा फरमाई। वजा अला, और बना दी लकुम तुम्हारे लिए, मिनल फुल के कश्तियाँ, उसने तुम्हारे लिए कश्तियां बना दी। ये कश्ती आज की नहीं, ये कश्ती रसूलुल्लाह को बतलाई जा रही है और अहले मक्का को, और उनसे भी सैकड़ों साल पहले हजरत नूह की कश्ती का पानी पे चलने का तसव्वुर है। गोया के ये उलूम जो बहरी उलूम है और बहरी जहाज़ों से रिलेटेड उलूम है, उनकी तरफ इशारा भी कुरान ने यहाँ कर दिया। आज तरक्की हो गई, आज आप देखें कि एक एक बहरी बेड़ा है जिसके ऊपर सैकड़ों जहाज और हेलीकॉप्टर और जंगी सामान लैंड कर रहा होता है, लेकिन क्लू तो इस्लाम ने पहले दे दिया, इस्लाम गाफिल नहीं है इन चीज़ों से। और बना दी तुम्हारे लिए अलफुल कश्तियाँ, वल अनआम, और मवेशी, कि तुम पानी में अगर ट्रेवलिंग करना चाहो और अपना सामान इधर से उधर लेना चाहो तो कश्तियाँ। वल अनआम, और अगर खुशकी पे तुम्हें ट्रेवलिंग मकसूद हो, तजारती सामान लाना जाना हो, तो फिर तुम्हारे लिए क्या बनाएं? मवेशी बना दिए। ये ज़्यादा दूर की बात नहीं, गांव देहात की ज़िंदगी में अब भी आप देखें खच्चर, खोता, ऊँट, ये चीज़ें बारबरदारी के काम आती हैं। आज भी बड़े बड़ा सामान जहाँ पर इन्होंने मशीनरी मूव करनी हो, आगे बैल हैं, पीछे बड़ी बड़ी, ये माल बरदार जो मवेशी हैं, खुद उठाते हैं और खींच के ले जाते हैं। ये तुम्हारे लिए बनाई हैं। मा तरकबून, जिनके ऊपर तुम सवारी करते हो, अल्लाह ने ये तुम्हारे लिए इनाम रखा है, ये वही अल्लाह है। ले तस्तवू अला जुहूरे ही, ताकि तुम जम कर बैठो उनकी पीठों पर, ताकि तुम जम कर बैठो उनकी पीठों पर। जुहूर पीठ को कहते हैं ज़ार से। सुम्मा तज़कुरु नेमत रब्बिकुम, फिर दिलों में याद करो अपने रब की नेमत को, जिके अल्लाह ने तुम्हें कितनी नेमतें दी हैं। इज़स्तवै तुम अलैहि, जब तुम खूब जम कर बैठ जाओ उनके ऊपर। व तकूलू, और ज़बान से ये कहो, ये अब सवारी की दुआ आ गई, सुबहानल्लज़ी सख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुकरिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, और तुम ज़ुबान से ये कहो, सुबहान, पाक है अल्लज़ी वो ज़ात, सख़र लना, हमारे लिए मुसख़र कर दिया है, हमारे ताबे फरमान बना दिया है, हाजा, इसको, ये सवारी के ऊपर हम हैं, वमा कुन्ना लहू मुकरिनीन, वाओ कमाना, और मा नहीं, कुन्ना हम थे, लहू इसकी, मुकरिनीन कुदरत रखने वाले, हम इसको अपने मुसख़र करने की कुदरत रखने वाले नहीं थे। देखें ना, आज गाड़ी चलती है तो आपके पाँव में जनाब पहले क्लच है, रेस है, ब्रेक है, और फैसिलिटेट कर दिया गया, ऑटो गाड़ियां ला दी गई, तो ये इंसान एक दो पाँव पे जो है वो इंजॉय करके ये इधर से उधर जा रहा है, और ये जो महीनों का सफ़र है वो हफ्तों में, हफ्तों का सफ़र दिनों में, दिनों का सफ़र घंटों में आज तय हो रहा है, मोटरवेज बन गई, ये सारा अल्लाह का इनाम है जिसकी तरफ अल्लाह इशारा फरमा रहा है, और वही अल्लाह है कि जिस अल्लाह ने यह सारी नेमतें तुम्हें दी। आखिरी आयत आज के रकू की, ताकि रकू मुकम्मल हो जाए। वजा अलू लहू मिन इबाद ही जुजा इन्नल इंसान लकफूर मुबीन, लेकिन जुल्म क्या हुआ, इतनी बड़ी नेमतें देने वाले रब का इनकार तुमने कर दिया। ए अहले मक्का, इतना बड़ा इनाम तुम्हें अल्लाह ने दिया है, ए हजरत इंसान, तुमने फिर भी क्या किया, वाओ कमाना, और जा आलू बना दी है मुशरिकों ने लहू उस अल्लाह के लिए, मिन इबाद ही उसके बंदों से, जुज आ औलाद, औलाद बना ली है, मददगार बना ली है अल्लाह ताला के। ए हजरत इंसान, ज़रा सोचो, ज़रा गौर करो, जिस रब ने तुम्हें इतने इनामात दिए हैं, क्या वो इस बात का इस्तेकाक भी नहीं रखता कि तुम अपनी ज़ुबानें और अपनी अकल और शऊर उसकी तौहीद से तर रखो? बस अल्लाह के सिर्फ यही मुतालबा है, इन्नल इंसान लकफूर मुबीन,
एक जुमला शिकायत वाला जुमला, मोहब्बत भरी शिकायत, इन्नल इंसाना, बेशक जो इंसान है, लकफूर, बिलाशुबा वो नाशुकरा है, और मुबीन, खुला हुआ नाशुकरा है, खुला हुआ नाशुकरा हजरत इंसान है। क्या ये जुमला हमारे झंझोड़ने के लिए काफी नहीं? अल्लाह की इतनी नेमतों के बाद भी आज हम नाशुकरे। अल्लाह हमसे जिस शुक्र का मुतालबा करता है वो क्या है? हमारा हर काम इबादत है अगर हम उसको अल्लाह की रजा और उसके रसूल मुकर्रम की सुन्नत के मुताबिक करें। आपका दफ्तर का 10 घंटे काम करना भी ऐन इबादत है अगर अल्लाह रसूल की रजा के लिए और उनके अहकामात के मुताबिक की जाए। एक ऑफिसर अपने दफ्तर में बैठकर बावजूद अल्लाह रसूल को याद करके लोगों के काम दयानतदारी से करता है वो इबादत में। तो आज चीजों को समझने की जरूरत है। आज देखें, हम तहज्जुद भी पढ़ते हैं, तस्बीहां भी फेरते हैं, महफिलें भी करते हैं, औलाद को अल्लाह की फरमाबरदारी में नहीं लाते, औलादें सोई हैं घर में, उठाते नहीं, निज़ाम इलाही की तरफ उनको नहीं लाते, जिसकी वजह से गंदे लोग बतौर सियासतदान, बतौर ब्यूरोक्रेट, बतौर हमारे हाकिम हमारे सरों पर मुसल्लत, अच्छे इंसान कहीं भी तैयार नहीं हो, ना ये चाहते हैं कि अच्छे इंसान तैयार हो। इसलिए बड़े जुल्म की बात है जी, हम तो दुआ कर सकते हैं कुरान पढ़ के कि अल्लाह इन लोगों को या हिदायत दे दे, और अगर हिदायत इनका मुकद्दर नहीं है तो अल्लाह इनको बर्बाद कर दे। इससे ज्यादा इसमें ही हमारी निजात है, कम से कम दुआएं और ये चीजें ही हमारा असासा है। अल्लाह इस कौम पर रहम करे और हमें शऊर अता फरमाए और हमारे इनफरादी और इज्तिमाई गुनाहों को माफ फरमाए। अल्लाह का जो शिकवा है कि इंसान ना शुक्र गुजार है, अल्लाह ताला हमें शुक्र गुजारी की तौफीक अता फरमाए। वमा अली अल्लाह।